दीदी भी पक्का है। अभी भाई सब लोग यहाँ पर चला रहे हैं बस को, उनकी तरफ हमारा ही देखिए बड़ा हाईवे रोड है इसीलिए वही गया, नीचे नीचे नहीं जाने दूंगा लेकिन अभी तो बीच में हाँ सेम टू सेम ट्रक खड़ा हुआ है। इसको ट्रक तक ठोकना नहीं है, आराम से निकालेंगे अपन, तो निकाल दिए। हाँ रोड भी अच्छा नहीं है वैसे, यहाँ का रोड टेढ़ा मेढ़ा रोड है, गड्ढा गुड्डी बहुत है, मोड़ में गड्ढी है। आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से ये गई गाड़ी पलट गई। तो आज के लिए गाइस अच्छी वीडियो देखते हैं, तब तक मिलते हैं, टाटा।